हट, हट, हट। देख रहे हो कैसे छीनने का कोशिश कर रहा है। अरे वाह, मोबाइल लेगा वो। ऐसे नहीं मत। कैसे बैठे हैं देखना। देख के अच्छे से पकड़े पकड़े रहना फोन को। चलो चलो चलते हैं। जैन मंदिर। अंदर से होगा वो देख, मंदिर उधर दिखा रहा है। तो हम लोग आए हैं अभी अमरकंटक मंदिर, और बने रहिए ब्लॉग पे, देखते हैं क्या सीन रहता है आगे। यही है क्या? खड़े हो यहाँ वो दिस इज अमरकंटक। या देवी सर्वभूते ज्योति नमस्ते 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 नमो नमः। वेट कर रहे हैं हम लोग। मंदिर बंद हो गया। नर्मदा मंदिर। गरम लग रहा है। यहीं से नर्मदा नदी निकलती है क्या?
4 बजे खुलता वो मंदिर। ये भी नहीं आए। राइट ये रोड से आता है, सीधा दिखा रहा था ना, ये रोड है। ये गार्डन है ना, गार्डन प्राचीन मंदिर का दिखा रहा है। यहीं पे लगा दो साइड में।
हाँ चलिए। नहीं वो होता है ना ये देखो पास एक ही जगह में खड़े हो तो पास दूर हो जाता है। चलते हैं इधर। फोटो खींचना सख्त मना है। यहाँ से भी जो अच्छा लग रहा है। बंदर बहुत सारे हैं यार यहाँ पे। जैसे ही आप सोनमुड़ा से आओगे ना तो इधर से लेफ्ट साइड यहाँ पे यंत्र मंदिर मिल जाएगा। चलो देखते हैं अंदर क्या सीन रहता है। ठंडा लग रहा है ना। जमा दे दे। हो गया अंदर जाने का बड़ा सा गेट है।